क्या आप सोच सकते हैं कि ऐसी मीनारें क्यों बनाई जा सकती हैं? पहली नजर में ये किसी प्राचीन किले की तरह लगती है, लेकिन असल में ये पिजन टावर्स है जो सदियों से ईरान, मिस्र और यूरोप के कुछ हिस्सों में बनाए जा रहे हैं। इन ऊंची संरचनाओं को मिट्टी, ईंटों और हजारों छोटे मिट्टी के बर्तनों के इस्तेमाल से तैयार किया जाता है ताकि हजारों कबूतर यहाँ अपना घोंसला बना सकें। इन टावरों को अक्सर सफेद रंग से रंगा जाता है जो शायद कबूतरों को अपनी ओर आकर्षित करने में मदद करता है। लोग इन्हें सिर्फ पक्षियों को आश्रय देने के लिए नहीं बल्कि उनके मल यानी बीट को इकट्ठा करने के लिए बनाते हैं। यह बीट दुनिया की सबसे बेहतरीन प्राकृतिक खादों में से एक मानी जाती है जो फसलों की पैदावार को कई गुना बढ़ा देती है।